जय पंडित पावन जय गुरु
कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 Krishna. So today is the last day of the festival. We've been hearing such enlivening Harikatha from Srila Gurudev, from Srimad Bhagavatam. And today we have a very tight schedule too. We're going to have Harikatha and then we're going to do Bhagavat Puja at the end and also Guru Pranaming. So all the devotees can come and do their offering at the end. But please come quickly because time is very short. Hare Krishna. Took initiation and have Bhiksha for Srila Gurudev, please come on stage right now. Please come quickly.
Oh, Roop can play on mridanga. Where is Roop? Nama Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Nami Nama Namaste Sarasate Deve Gauravani Prachadine Nirvishesha Shunyavadi Vasyachari Sarasarine Namaste Sarasate Deve Gauravani Prachadine Nirvishesha Shunyavadi Namo Vishnu Padaya Gauravishnaya Bhutale Shishima Bhakti Pragyana Keshaviti Namine Namo Vishnu Padaya Gauravishnaya Bhutale Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
ब्रजमोहन पाइया मनुष्य जन्म पाइया कृष्ण ना भजिया हरी हरी विफले जन्म गवाई हरी
बलराम हुई ललिता बलराम हुई ललिता कर
you should explain the meaning of this kirtan. First, I offer my unlimited obeisances in the dust of the lotus feet of my most worshipful Diksha Gurudev, Nichalila Pavishta Om Vishnu Pad, Astotra Satashishi, Sriman Srila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada, and the same unlimited obeisances in the dust of the lotus feet of my most worshipful Shiksha Gurudev, Sri Sriman Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Srila Gurudev has ordered me to speak a few words about this very beautiful kirtan by Srila Narottam Das Thakur. He's praying Hari Hari. Hari means Krishna, and Hari means Chaitanya Mahaprabhu, who stole the complexion of Srimati Radhika and became Gaura Hari. Not stole, he did it by her blessings, by her permission. So Srila Narottam Das Thakur is teaching us how we should think about our life. That, oh Hari, I've come to this human form of life, but I've neglected to worship Radha and Krishna. And therefore, I've wasted this human form of life. All of our acharyas are teaching us this. Srila Narottam Das Thakur also prays, I've not worshipped Sri Gauranga Mahaprabhu, who is the only valuable thing. I've accepted what is not valuable, and I've rejected the only valuable thing, the rasa of kirtan of Chaitanya Mahaprabhu. So Srila Narottam Das is praying that this kirtan came from Goloka Vrindavan and it's descended to this world all the way from Goloka Vrindavan. Krishna has become Chaitanya Mahaprabhu, and Balaram has become Nityananda Prabhu. And they've come to deliver all the jivas who are suffering in the cycle of birth and death. So he's concluding that whatever suffering I'm experiencing, it's due to my own forgetfulness. I cannot blame anybody else. I cannot blame any other situation. Everything that's happening to me that's suffering is only due to one thing, that I've turned away from Radha and Krishna, that I've turned away from Chaitanya Mahaprabhu. Just as my hand is facing the light and it's in the light, when it turns away from the light, it's in the shadow or darkness. Similarly, because I've forgotten you, therefore I'm suffering in this world. So he's concluding, O Radha, O Krishna, please be merciful unto me and don't push me away from your lotus feet, because I have no one else but you in this world. Chaitanya Mahaprabhu said in the kirtan, Jeev Jago, Jeev Jago, that you have no other friend but me in this world. So one who knows that, one who has no other asset but the two lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu, he's understood to have grasped the essence of life and the essence of bhakti. So he wants us to follow in his footsteps, to think any suffering that I have is only due to my forgetfulness, and the only happiness that I can feel is if I turn to Radha and Krishna and Chaitanya Mahaprabhu. Gaur Premanandi. Agyanatimirandhasya Jnananjanasalakaya Chakshurunumilitangena Tasmai Sri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripasindhubhyaiva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo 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 Mahavadannaya Krishna Prima Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratise Namah Gurave Gaurachandraya Radhikayai Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namah Yam Pradrajantamanupetamapetakrityam Dvaipayano Virahakataraya Juhava
पुत्रेति तन्मयतया तर्वोभिनेदु तं सर्वभूतहृदयं मुनिमान् कृष्णं तवैवास्मि न जीवामि त्वया विना इति विज्ञाय राधे तं नय मां शरणागति ते। सबसे प्रथम मैं अपने परमाराध्य तम गुरु पाद पद्म नित्य लीला प्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज जी के चरण कमलों में अनंत कोटि दंडवती प्रणति पुष्पांजलि अर्पित करता हूँ। तत्पश्चात अपने शिक्षा गुरु नित्य लीला प्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज जी के श्री चरण कमलों में भी कोटि कोटि बार दंडवत प्रणति पुष्पांजलि अर्पित करता हूँ। तत्पश्चात श्रोतृवृंद त्रिदंडित सन्यासीगण ब्रह्मचारीगण और श्रोता कृष्ण भक्त कृष्ण कथा पिपासु भक्तगण यथा योग्य सब लोगों को मेरा आशीर्वाद और नमस्कार स्वीकार हो। अब इत्थं भगवतो गोप्य श्रुत्वा वाच्य सुपेशल। कृष्ण ने कहा प्यारी गोपियों तुम मेरी प्रिया हो, मैं तुम्हारा प्रिय हूं, इसलिए तुम हमारी छिप जाने से कोई ईर्ष्यादेत मत रखना। मैं तुम्हारा सर्वदैव ऋणी हूं और ऋणी रहूंगा। ब्रह्मा जी के एक दिन के बराबर भी आयु मिल जाए तो मैं तुम्हारे ऋणी से नहीं ऋण होऊंगा। कृष्ण की ऐसी सुपेश ठग भरी और पहेली भरी बातों को सुनकर के गोपियां बड़ी प्रसन्न हो गई। उसमें पक्षा विपक्षा तटस्था सुहित जितने प्रकार की गोपियां थी सभी प्रसन्न हो गईं और एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या भी छोड़ करके अब कृष्ण के साथ में नित्य और गीत करने लगी। कृष्ण को चारों तरफ से घेर लिया और हाथों में हाथ मिलाकर एक एक कृष्ण एक एक गोपी नित्य कर रहे हैं। दो दो गोपी एक एक कृष्ण कह लो या दो दो कृष्ण एक एक गोपी बीच में हाथों में हाथ रखकर और नित्य और गान करने लगे। गोपियां संगीतज्ञों की गुरु हैं। 16,000 प्रकार के 108 प्रकार के राग रागिनियां हैं। सब गोपियों के चरणों की झंकार से निकले हैं। शंकर जी नारद जी इनके क्या है आरोह और अवरोह मोक्षना युक्त स्वरों को कीर्तनों को से को सीखा ये राधा जी और उनके सहेलियों से। राग रागिनिया उनके पैजेब की झंकार से ही निकले हैं, इसलिए साधारण मत समझो गोपियां। कृष्ण से भी नित्य गीत में गान में सौंदर्य में अधिक है, इसलिए कृष्ण को मुग्ध करती हैं, अन्यथा कैसे मुग्ध करती। किंतु कृष्ण भी कम नहीं है जो इन सबको भी ऐसे आकर्षित कर लेते हैं, उनके बिना एक क्षण भी रहे देख नहीं सकती हैं, इनकी लाजनी शक्ति होने से। इसलिए कृष्ण के ऐसे सुंदर मधुर वचनों को सुनकर के गोपियां प्रसन्न हो गई और नित्य गान आरंभ हो गया। प्रत्येक गोपी सोच रही है कृष्ण हमारे साथ ही नित्य कर रहे हैं। उस समय
कृष्ण ने जो एक एक गोपी के बीच में एक एक हुए सात, दो गोपियों के बीच में एक या दो कृष्ण के बीच में एक, यह तो बड़ा भारी ऐश्वर्य है। योगियों का जो योग होता है उसमें एक यदि 10, 20, 50, 100 उनकी मूर्ति हो जाएगी, एक साथ सभी हाथ उठाएंगे, एक साथ बोलेंगे, उन लोगों का ऐसा। और कृष्ण का कैसा है, उनकी एक एक मूर्ति एक एक साथ में विभिन्न प्रकार का विभिन्न काम करते। वहां द्वारका में 16,000 गोपियों के 16,108 पटरानियों के साथ में किसी घर में विवाह हो रहा है, किसी घर में दक्षिणा दे रहे हैं, किसी घर में यज्ञ हो रहा है, किसी घर में हवन हो रहा है, किसी में किसी से विवाह हो रहा है, ऐसी भी। यहां पर भी जितने कृष्ण है सभी कृष्ण ही है, उनका प्रकाश विग्रह नहीं है, बड़े आश्चर्य की बात है, ऐश्वर्य है। किंतु कृष्ण एक ही कृष्ण, जैसे एक जलते हुए लकड़ी को ले लो और ऐसे घुमाओ तो गोलाकार चक्र बन जाता है, ऐसे एक ही कृष्ण एक ही समय इतनी जल्दी से एक एक गोपी के पास में जाते हैं। जब राधिका जी देखती हैं कि सब गोपियों के पास, और गोपियां समझती हैं कि एक को छोड़कर के इतनी जल्दी आ जाते हैं, वो समझती कि मेरे ही पास में है। इस तरह से नित्य ज्ञात आरंभ हुआ, विमान से आकाश भर गया, पुष्प वृष्टि होने लग गई, अपने आप देवताओं के तंबूरे इत्यादि बजने लग गए, ढोलक बजने लगा, मृदंग बजने लगा अपने आप बिना बजाए, और पुष्प की वृष्टि होने लगी। अब गोपियों ने, कृष्ण ने एक स्वर आलाप किया, कृष्ण भी तो सुर सम्राट हैं, बहुत सुंदर गान करते हैं। कृष्ण ने गारम किया, सारे गामा पा, पापर यंत्र ले गए पांच स्वर तक, और दूसरी गोपी आई उसी स्वर को उसी गान को कृष्ण का नाम लेकर के सारे गामा पधानी एकदम ले गई कृष्ण सारा सारा। कृष्ण ने उसको शाबाश शाबाश किया, वो प्रसन्न हो गई। ललिता विशाखा ने कृष्ण के उसी सर को ध्रुपद धमार जानती होगी लोग, ध्रुपद और धमार में आरोह अवरोह मूर्छना स्वर से गाया, कृष्ण सुन करके और प्रसन्न हो। और राधिका जी आई, उन्होंने तो सात स्वर को भी भेद करके इतने जोर से सुंदर रूप से मधुर स्वर से गाया, कृष्ण शाबाश शाबाश करते हुए अपने गले की माला उनको दे दी। गोपियां बड़ी खुश हो गई, कोई गोपी थक गई, थक करके उसके जूड़े से फूल गिरने लगे, पसीने मुख पर आ गए, कृष्ण के कंधे पर अपना हाथ रख दिया और विश्राम करने लगी। कृष्ण ने अपने दुपट्टे से उसका मुख का पसीना एकदम साफ किया। इस तरह से रासलीला हुआ। और देन आई विल ओम ज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। सो श्री गुरुदेव इज कंटिन्यूइंग द एक्सप्लेनेशन ऑफ द रासलीला पास्ट टाइम। कृष्णा टोल्ड द गोपीज आफ्टर ही अपीयर्ड इन फ्रंट ऑफ हिम, ही हैड डिसअपीयर्ड, ही केम बैक एंड द गोपीज आस्क्ड अ पजल फ्रॉम हिम दैट, एंड दिस इज व्हाट गुरुदेव एक्सप्लेन्ड यस्टरडे। So after that, Krishna said that you are my beloved and I am your beloved. Therefore, I had not gone anywhere. I had not
disappeared, I was hiding around here only and trying to relish your mood of separation. So therefore, you should not feel envious and you should not feel disturbed. I am always indebted to you, and even if I have the life of Brahma, still I would not be able to repay back your debt. So when the gopis heard this very tricky words of Krishna, they started smiling, and all the gopis from different groups, whether they were Swapaksha, Vipaksha or Tatastha, they left all their enmities and they started smiling and started dancing and singing. They made a circle around Krishna, and holding each other's hands and singing, they all started the Rasalila. So Krishna was there with each gopi. So as they were dancing, one could say that for between two gopis there was Krishna, or between two Krishnas there was one gopi each. But whichever way may think, there was one Krishna with each gopi, and they were dancing. And they were singing so beautifully, because the gopis are guru of even the best singers. There are 16,108 type of rags. 108 types of different rags in Indian classical music. And Gurudev is explaining that where have these rags originated from? These have originated from the sounds of the pajeb, the ankle bells that the gopis hear on their feet. So this is the origin of all the notes and all the different combinations of musical notes in Indian classical music. And Shivji, Naradji, all of them, you know, Aroha and Avroha means ascending and descending notes. They have all learned these different forms of music from Sri Radha and her sakhis only. So therefore the gopis are not ordinary personalities. They are even more expert than Krishna. But Krishna is no less either, because he is so beautiful that he attracts all the gopis. So even though he is not as expert as the gopis, but he is not less either. They cannot live even 1 second without him. So then Gurudev explained that with each gopi, Krishna was dancing. Now this is if we say that Krishna manifested in so many different forms, then there is some mood of opulence here. Just like when the rishis, the yogis, they, by the dint of their tapasya, they can actually manifest themselves in many different forms. So one yogi can become 10, 50 or 100 different forms. But when one of their form raises the hand, then all the remaining 100 forms that they have manifested into will also raise their hands. So they are exactly copies of each other. So whatever activity one performs, all the remaining copies will perform the same activity. But Gurudev is explaining, Krishna's expansions are not like this. So just like in Dwarka, he has 16,100 queens, and each one of them have their own palace. And in some queen's palace, Krishna, they're having a wedding ceremony. In some place, they're performing a yajna. Some places, he's giving charity. So in different places, he's simultaneously performing different pastimes. But in here, in the Ras Leela, Krishna did not expand into 16,000, into so many hundreds and thousands of forms. But actually, it was the same Krishna who was dancing with all the gopis. Just like if you take a wood and it is on fire, and if someone rotates it very fast, so it looks like if it is a continuous circle of fire. So similarly, Krishna, being a very expert dancer, was dancing so fast and moving so fast that each gopi was thinking that Krishna is dancing only with him. So this is the Madhurya mood of Vrindavan. So from at that time, from the sky, the demigods started showering
the flowers, and they also started singing on the mridanga and started accompanying the singing of the gopis with so many musical instruments. Krishna is also Sur Samrat. He is the king of nice singing. So he started singing Sa Re Ga Ma Pa. But at this fifth note he stopped. But then another gopi started singing and she went Sa Re Ga Ma Pa Dha Ni Sa. So she went all the way up to the higher notes. And when Krishna heard this music, this very sweet singing, he said, Sadhu, Sadhu, very good, very good. And then Lalita and Vishakha, they also started singing so many different kind of rags like Drupad, Dhamal, in different ascending and descending notes. And then when Srimati Radhika sang in her very sweet voice, Krishna was completely enchanted. And then he took off the garland that he was wearing and put on Srimati Radhika's neck. And then he started wiping the sweat on her face with his cloth. Krishna इन गोपियों के साथ में नृत्य और गान जो कर रहे हैं, उनके हाथों में हाथ लेकर नृत्य कर रहे हैं, वो ऐसे कर रहे हैं मानो कोई व्यक्ति अपनी छाया के साथ में खेल रहा हो। बच्चे कभी कभी अपनी छाया के साथ में खेलते हैं, कोई भी आसक्ति कुछ नहीं, ऐसे ही कृष्ण मानो निर्विकार होकर के खेल रहे हैं। शरद काल, स्वच्छ आकाश, यमुना जी का पानी बहुत ही मीठा और सरस और निर्मल शांत, कोई भी मल नहीं, चारों तरफ बेली चमेली जुई के फसल फूल खिल रहे हैं, भौरे गुंजार कर रहे हैं, कोयल भी कुहू कुहू कर रही है, मयूर नृत्य कर रहे हैं, अकेली कृष्ण और करोड़ों गोपियां, अद्भुत लक्ष्मी जी से भी सुंदर, उनके साथ में नाच गान कर रहे हैं, किंतु कैसे काम को अपने कंट्रोल में कर करके, तनिक भी विकार उनको नहीं हुआ। जहां पर शंकर जी मोहिनी का रूप देख करके उसके पीछे पीछे नंगे दौड़ पड़े, ब्रह्मा जी ने कन्या एक रचना की और उसी के प्रति आसक्त हो गए, इंद्र गौतम की नारी अहिल्या के प्रति आसक्त हो गए, चंद्रमा अपने गुरु बृहस्पति के स्त्री के साथ, काम ने सबको जय कर दिया, किंतु यहां पर काम के ऊपर कृष्ण का यह विजय है। ये सब स्थितियां रहने पर भी कामोद्दीपक एकदम कृष्ण निर्विकार होकर के छाया की भांति वो खेलने लगे। यहां पर काम पर विजय उनकी लीला है और दूसरी अन्याराधितो न्यूनं, इसने हरि की आराधना की है जिसको कृष्ण एकांत में लेकर के गए हैं, यह राधा जी की विशेषता है। और सब गोपियों को छोड़ करके बासन तराश में भी सबके सामने छोड़ करके राधा जी के साथ में चले गए, इसलिए राधा जी की उन्होंने सबसे अपनी प्रिया के रूप में उन्होंने स्थापित किया है। ये दो चीजों के लिए रास हुआ, रास नहीं होने से राधिका जी की सर्वश्रेष्ठता सब प्रियाओं में श्रेष्ठ यह साबित नहीं होता। इस प्रकार से ब्रह्मा जी के एक रात तक और मनुष्यों की गणना से 1000 वर्ष तक की एक रात रही और उसमें ये सब सारी रातियां मिल गई और कब खत्म हो गई किसी को पता नहीं चला, उन गोपियों को न कृष्ण को। उस समय में रास जब की समाप्त हो गया ऐसा, तब गोपियों ने जाने की घर इच्छा नहीं की, किंतु कृष्ण ने
योग माया के द्वारा प्रेरणा करके उनको घर में लौटा दिया। और जब घर लौटी तो उनके पतियों ने, भाइयों ने, पिता ने, माता ने कोई भी कुछ नहीं कहा। क्यों? उसके पति, भाई, बंधु लोग देखते थे जो मेरी स्त्री, मेरी बेटी मेरे पास ही दिन रात रहती है। क्यों? वो तो कृष्ण के साथ में थी। योग माया ने उनकी मूर्ति बना करके उनके पतियों, भाइयों, पिता इत्यादि के साथ, ये योग माया की लीला थी। इसलिए उन लोगों ने कुछ नहीं किया, बड़े आनंद से घर गई, किंतु आनंद से नहीं, दुख से कृष्ण को छोड़ करके जाना नहीं चाहती। इतना सब सुन करके महाराज परीक्षित ने कहा, क्यों कहा? वो सब कुछ लोग थे कर्मी ज्ञानी, उनके संदेह को दूर करने के लिए कहा। वो बोले, कृष्ण स्वयं परब्रह्म है, धर्म की स्थापना के लिए वो जगत में आते हैं, विशेष करके वर्णाश्रम धर्म का। फिर उन्होंने धर्म के सेतु हैं, धर्म के पुल हैं, उसके प्रमाणिक व्यक्ति हैं, क्योंकि धर्म स्थापन करने के लिए आए। और किस प्रकार से उन्होंने ऐसा गर्हित कर्म किया, दूसरे की स्त्रियों को बुला करके उनके साथ में रास डांस किया, ये तो ठीक नहीं। कृष्ण जदुपति और आप्त काम है, उनको कोई कामना ही नहीं है, आत्मा राम है, फिर ऐसा कर्म क्यों किया? किम अभिप्राय, क्या अभिप्राय? तब सुखदेव गोस्वामी ने मुस्कुराते हुए कहा, ओ देखो, जो तेजियान व्यक्ति हैं, तेजस्वी हैं, जैसे अग्नि है, सूर्य है, आज सब मैला पैखाना टट्टी खा करके भी अपवित्र नहीं हुई, और सूर्य गंदी चीजों से भी, पेशाब इत्यादि से जल सोख लेते हैं और साफ करके फिर बादल के रूप में होकर के मेघ के रूप में बरसा देते हैं। तो ये काम किसका है? तेजियान लोग हैं, उन लोगों के लिए कुछ दोष मत देखो। कृष्ण तो उन सबके भी रचयिता और उससे भी ऊपर वाले हैं, इसलिए तेजियान व्यक्तियों के इसमें दोष नहीं होता है, देखो। किंतु ऐसा होने पर भी कोई मन से भी रासलीला जैसा आचरण न करे, दूसरों की स्त्रियों से या दूसरी स्त्रियां दूसरे पति के साथ में न रहे, खबरदार न रहे। और वैसे ही यदि आचरण करने की चेष्टा करते हैं, उनका विनाश हो जाता है। जैसे शंकर जी हैं, समुद्र मंथन से विष निकला, जगत त्राही त्राही कर उठी, भगवान विष्णु आकर के शंकर जी को हर जाए, जगत की रक्षा कीजिए, विष पी लिए, और विष पीने से उनका यहां पर नीला हो गया, क्योंकि भीतर में तो कृष्ण है, गले में ही विष को रख लिया, इसलिए नीलकंठ महादेव हो गए, उनके लिए भूषण हुआ। और जो लोग हजम नहीं कर सकते विष, थोड़ा सा भी विष खा करके वो मर जाएंगे, इसलिए इस लीला का आचरण ना करो। ईश्वर के वचन हैं, वो परम सत्य हैं, और कभी कभी उनका आचरण उनके वचन के अनुसार में होता है, सब समय नहीं, इसलिए उनके जो वचन हैं, जो कि कहते हैं और वैसा करते हैं, तब तो ठीक है, नहीं तो केवल उनका उपदेश सुनो। कृष्ण ने जो आचरण किया रासलीला, मत करो। कृष्ण कौन है ये पहले समझो, गोवर्धन को कौन उठा सकता है, पूतना अघासुर को कौन मार सकता है, नंद बाबा को सांप अजगर निगल रहा था, छू दिया और वो दिव्य देहधारी हो गया, ये कौन साधारण आदमी कर सकता है? ये भगवान का कृत्य नहीं कर सकता है। इसलिए उनके वचन सत्य हैं,
फिर भी उनका आचरण मत करो, जो आचरण उनके वचन के युक्त हो वो करो। तब विक्रीडितम वजुभि दंच विष्णु श्रद्धान्वित अनुसृणीयात अथ वर्णी भक्ति परां भगवते प्रतिलब्ध कामो हृदय रोग माशु अपि आचरणी नधीर। वो जो कोई व्यक्ति अनुसृणीयात श्रद्धा के साथ में, दृढ़ विश्वास के साथ में आदर पूर्वक श्रवण करेगा, कहां से? अपने गुरु